और अब कुछ मौसम की बात करें तो महकमा मौसमियात की शहर कायद में बारिशों की पेशगोई। आज भी शहर में बादल बरसने का इम्कान है। बल्दिया उस्मा कराची ने सूरत हाल से निपटने के लिए कमर कस ली है। रेन इमरजेंसी नाफिज कर दी, तमाम अमले की छुट्टियां मनसूख कर दी गई। शाहराहों पर वाटर कॉरपोरेशन को मशीनरी नस्ब करने की हिदायत जारी कर दी गई। डिप्टी मेयर कराची का कहना है कि टाउन चेयरमैन आवाम की खिदमत में पेश रहेंगे। शहर के किसी भी मुकाम पर बारिश का पानी जमा नहीं होगा। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।